ई भी इज इक्वल टू एच न्यू माइनस 5। यहाँ पर इस लाइन का इक्वेशन हो गया ये, बिल्कुल कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के स्ट्रेट लाइन की तरह। अब ये बी पॉइंट इसको सेटिस्फाई करेगा। तो यहाँ पर न्यू की जगह पर 5.5, क्योंकि एक्स एक्सिस पर न्यू है मतलब फ्रीक्वेंसी है, ये फ्रीक्वेंसी का मतलब न्यू हो गया यहाँ पर। तो न्यू 5.5 रखोगे और y कोऑर्डिनेट भी है यहाँ 0 रखोगे तो 5 इज इक्वल टू एच न्यू हो जाएगा। न्यू का मतलब हो जाएगा 5.5 इंटू 10⁴, ठीक है। और जो वैल्यू आएगी 5 का वह जूल में आएगा। जब 1.6 इंटू 10⁻19 से डिवाइड करोगे तो वह इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा और आंसर आएगा 2.27।